सा क्या कहें जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे कि जाने दे, वो जो था ख्वाब सा क्या कहें जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे के जाने दे। क्यों ना रोक कर खुद को एक मशवरा कर ले मगर जाने दे। आदतन तो सोचेंगे होता यूं तो क्या होता मगर जाने दे, वो जो था ख्वाब सा क्या कहें जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे के जाने दे। बीता जो बीते ना आए क्यों, आए यूं आँखों में, हमने तो बेमन भी सोचा ना क्यों आए तुम बातों में, पूछते जो हमसे तुम जाने क्या क्या हम कहते मगर जाने दे। आदतन तो सोचेंगे होता यूं तो क्या होता मगर जाने दे, वो जो था ख्वाब सा क्या कहें जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे के जाने दे। लास्ट कंट्रोल आसा नहीं है मगर जाना नहीं अब उधर, आसा नहीं है मगर जाना नहीं अब उधर, मालूम है जहाँ दर्द है वहीं फिर भी क्यों जाए, वही कश्मकश वही उलझने वही टीस क्यों ना आए। बेहतर तो ये होता हम मिले ही ना होते मगर जाने दे। आदतन तो सोचेंगे होता यूं तो क्या होता मगर जाने दे, वो जो था ख्वाब सा क्या कहें जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे के जाने दे। What defines a hit song? नहीं यार, ये YouTube पे कितने हिट्स मिलते हैं, कितने लोग व्यू करते हैं, ये नहीं. A hit song is when it hits you. This song hits you in the right way. Seriously. Superb. Thank you. Thank you. Wow. Oh my God. Why don't you sing more यार? विशाल every time यार, मतलब क्या है ये? I don't understand. Why don't you sing more? I will. क्या है? मेरी छोटी सी करियर को भी साइड में रखो. अब seriously यार, there's so much of soul in your singing and this. So sweet. Thank you. Seriously यार.